सत्य 24 लाइव न्यूज, जनता की आवाज आप तक। श्री देवी स्थान साईं मंदिर, नया टोला, खजांची रोड, पटना में अक्षय तृतीया के शुभ अवसर पर महाप्रसाद वितरण का आयोजन किया गया। तो बाबा द्वारका में निकलेंगे और उदास होंगे। राजा माँ कातिया लक्ष्मण जी सब आएंगे। ईसा मसीहा वाहिगुरु अल्लाह सब पर भरोसा रखो। तो सही में भरोसा रखना। बाबा बोले देख कातिया सारे किनारे में चुराए रखा हुआ, उसमें घर में तेल है। गए तो देखे घर में तेल नहीं बल्कि पानी है। तो कातिया नाचुआ पैर फूलने के बाबा मजाक उड़ाते थे। तो वो बोले घरे में तो पानी ही आता है, तेल कहाँ आता है। तो कातिया को बाबा को प्यार से बोले कातिया सारे दिए में आएंगे। सभी भक्तजन सोचने लगे प्रसाद देते जाएंगे थोड़ा थोड़ा। प्रसाद देते लाइन से आ गई है, लाइन से सभी को अनुरोध है वो लाइन से आएंगे प्रसाद लेंगे। कोई भी लाइन तोड़ के नहीं आएंगे। सभी भक्तजन से अनुरोध है कि कोई लाइन में लग के कतार में लग के प्रसाद दें। आस-पास उनके पड़ गए रोशनी। तो इसी तरह बाबा चमत्कार भी लगे बने और बाबा का आशीर्वाद सभी भक्तजनों को मिले, यही कामना करते हैं। और ब्यूरो न्यूज पटना से बैजू कुमार चंद्रवंशी की रिपोर्ट। कतार मिलक के बाबा का प्रसाद ग्रहण करेंगे, कतार ना तोड़े। बाबा नारायण और माता लक्ष्मी का सेवा करके आपको कैसा आनंद महसूस हो? बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। हम क्या थे, लेकिन नारायण की कृपा, माता की कृपा से बहुत आगे हैं। कोई दिक्कत नहीं है। हम आज तक कभी भी नौकरी नहीं की, सिर्फ नारायण की ही सेवा की है। और नारायण की सेवा से ही, माता की सेवा से ही मालिक बने। माता और नारायण का सेवा का सबसे बेहतरीन दिन कौन सा है? नारायण की सेवा तो गुरुवार का ही सबसे अच्छा माना गया है। और माता की सेवा सोम और शुक्रवार की ही ज़्यादा माना गया है। प्रशस्त दिन इनका माता का सोम और शुक्रवार है और नारायण की सेवा गुरुवार का है। और इस दिन एकादशी व्रत होता है, उन्हीं का दिन है, तो सबसे अच्छा दिन होता है। एकादशी यानी भक्तों के लिए सबसे बेहतरीन दिन होता है। अपना नाम हो? पंडित दयानंद। धन्यवाद। बताते चले कि अक्षय तृतीया के पावन मौके पर श्रद्धा साबुरी सच्चे साईं की प्रसाद का वितरण किया गया। श्रद्धालुगण बड़े जोर शोर के साथ प्रसाद ग्रहण किए और बाबा साईनाथ की आशीर्वाद से अवगत हुए। साईनाथ की महिमा मैंने देखा है आप पे। आज से 13 साल पहले से आपसे संपर्क है और आप कहाँ थे और कहाँ से कहाँ पे आए हैं, तो थोड़ी सी साईं बाबा की महिमा जो है लोगों को बताएं। बाबा का महिमा तो हम क्या गुणगान करेंगे, हम तो कुछ भी नहीं है आप सबके भक्तों के सामने। हम छोटे से एक किनारा हूँ, किनारा भी नहीं बोला जाता है वो। तो बाबा के दरबार में जब मैं बाबा से जुड़ा और जुड़ने के साथ मैंने बाबा को इतने करीब में पाया कि कुछ कहने का नहीं। मैं 2012 से लगातार 17 तक साइकिल से पटना से साइकिल से शिरडी यात्रा किया। उसमें अनुभव मुझे मालूम हुआ जो नहीं, पूरी दुनिया एक है, हम सब एक हैं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब हम एक हैं। क्योंकि हमें जो सम्मान मिला था
वो हमें सम्मान नहीं मिला था, वो बाबा को सम्मान मिला था। उसके बाद मैं 18 और 19 में शिरडी, पटना से शिरडी बस यात्रा किया, पैदल ही यात्रा किया। लोग हमें पागल कहने लगे। तो बोलते हैं ना, जो पागल भक्त के बाबा के आज श्री देवी स्थान न्यायटोला साईं मंदिर में आज अक्षय तृतीया है। अक्षय तृतीया के शुभ अवसर पर, आदित्य के शुभ अवसर पर हम सब बाबा को खीर का भोग लगाकर आपस में खुशियाँ बांट रहे हैं। कहते हैं ना, दुख दूर करने के लिए कुछ खुशियाँ मिलना चाहिए, तो खुशियाँ बांटेंगे जभी तो खुशियाँ आएगी हमारे पास। आज यहाँ पर जितने भक्तजन हैं वो बहुत ही सहयोग किए हमें आगे बढ़ने के लिए। मैं सभी भक्तजनों को और श्री न्यायटोला देवी स्थान साईं मंदिर के जितने भी सदस्यगण हैं और भक्तजन हैं उनको तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ। वो बाबा के दरबार में आए और जो भी हमसे कमियाँ होती है उसमें सुझाव दे। कोई भी शिकायत होती है तो बोर्ड में लिख देंगे, जो इस तरह कोई शिकायत है या सुझाव दे। यही हमारी इच्छा है और बाबा के दरबार में सब आज खीर प्रसाद देते जाएं, सबकी मनोकामना पूरा हो। इसी के साथ मैं यह समाप्त करता हूँ। श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। इस महाप्रसाद वितरण में आए हुए समस्त श्रद्धालु जो सच्चे साईं को मानते हैं तथा दिल से प्रार्थना करते हैं, उनकी मनोकामना सच्चे श्रद्धा शामुरी शिरडी वाले बाबा साईनाथ अवश्य पूरी करेंगे। जय साईनाथ, ओम साई राम। आप देख रहे हैं श्री सत्य 24 लाइव न्यूज अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल घंटी बजाना नहीं भूलें। सिर्फ यही नहीं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।